अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है सारे ने। उम्मीद करनी सब ठीक ठाक हो। अल्लाह ताला सब के अपने हिफ्ज़-ए-मान विच रखा है। अज ना जो व्लॉग मैं शेयर करसा, अज मैं लैसन किसा वो भी अपनी बेटी को। जी हाँ, बिल्कुल सही सुनिया हुआ। शायद मैं पहली माँ ही हो सा जी अपनी बेटी को गड्डी सीखसा। गड्डी तो मैं माशाल्लाह 13 साल पहले पास की सी, लेकिन मैं मैनुअल पास की है। इसनी ऑटो है तो ऑटो मिगी पता कौन लगना किस तरह चलानी है, थोड़ी जी डिफरेंट इसनी कंट्रोलिंग है। मैं एक दिन बैठी सा तो मैं 2 पैर यूज़ करनी सा, लेकिन इतना एक पैर यूज़ करना पड़ा। तो थोड़ी जी प्रैक्टिस करसा, एक लैसन के इंसान है इंशाल्लाह इसकी मैं फिर दौड़ासा सही रोडा पर। तो आज जो जल्ले फिर तुम भी माड़े नाल तकने आके किस तरह मिगी सिखानी है और किस तरह मैं सीखनी है और कितनी गलतियां करनी है और ठोक दी थे ना। चलो फिर आज मैं पैसेंजर सीट पर बैठ के उस जगह पर जासा जिथे मैं जिंदगी ना पहला लैसन गिंदा सी और पहली दफा मैं स्टीयरिंग व्हील होल्ड किया सी। वापस उस जगह पर जासा और क्वाइट रोड है तो उथे जाकर प्रैक्टिस स्टार्ट करसा। लो जी जनाब, असा ने करूँ 3 मिनट की ड्राइव है। अस पहुंचे हैं उस रोड पर, इंडस्ट्रियल एरिया वा इतना ट्रक श्रक तुसें दिसने सन खड़े हुए। क्वाइट जी रोड होनी है। चलो जी आदा मैं सेट करी किन्नी अपनी सीट शीट मिरर एक कुछ थिगने बंदे वास्ते सेट होया है। शॉर्ट समवन शॉर्ट सिटिंग हियर। ओके चलो जी। अच्छा ये जड़ा वा माड़ी गड्डी ने तो गेयर पैना सी, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ। manual. E is easy drive. E is for easy drive या जिला ड्राइव करसा वाला E पर रखा। हाँ। कुछ गड्डियां ना D होना है ना। हाँ। नॉर्मल ज्यादातर D होना है तो इस ना E है क्योंकि ये सेमी ऑटो है। ये इसने गेयर भी है, इसी पता नहीं किस यूज करी ना, कोई जीपी सिस्टम मिक्सचर है। चल ठीक है, हुन मैं E पर रखी क्या तो फिर जिला E पर रखसा फिर आपको चली जासी। Because we're in a hill as well. तो इस ना दसना मैं किस तरह कंट्रोल करा मैं को नहीं सही समझ लगनी। Keep your foot over the brake. Oh, only 1 foot. Oh yeah, okay. You can't brake and accelerate at the same time. Oh yeah. इसी 2 फुट नहीं चाहिए ना, एक चाहिए ना। तो मैं याद करने कड़ी कड़ी तो मैं दुगा भी इया मारनी है कदे इधर तक दे की करियो। चलो Okay. अगू When you brake, yeah slowly करना because this car it will jump, and accelerate as well slowly because when you first accelerate it will jump as well. yeah थोड़ी तेज चलनी है ना, नॉर्मल गड्डी नालू स्पीड पकड़ी कितनी है। ओके चल मैं ट्राई करनी है फिर। You can take. Press the brake. ब्रेक हाँ. नाउ On करो. ई The on handbrake. हैंड ब्रेक ऑफ करो, सीट बेल्ट बाइक ना। ओके Brake की छोड़ो. ब्रेक की छोड़ा तो एक्सीलेटर पड़ी किना है। You don't have to accelerate straight away. आपो चल सी ई ते इसनी कंफ्यूजन है ना मैं की। तो दुआ ये है कि जेडी मैं 2 पैर यूज करनी है। चली गया जस्ट जोकिंग ईशा, आई नो हाउ टू ड्राइव। और इसना ये है कि उन जिला स्पीड पकड़ी है इसना तमी होना मेरी फीलिंग अच्छी नहीं पिया कि मैं इसकी गेयर बां क्लच डाउन करा तो गेयर बां तो इसना गेयर बाना नहीं है। थोड़ी जी कंफ्यूजन है, बाकी तो कोई मसला नहीं। 13 साल हो गए माशाल्लाह मैं फुल लाइसेंस होल्ड की हूँ। हमारी इंश्योरेंस भी थोड़ी जी है। चलो जी बस इसी ड्राइव करना कुछ भी नहीं। अच्छा जी ये वो रोड है जिसने पर मैं पहला लेसन गिंदा सी और पहली दफा मैं स्टीयरिंग व्हील ने पीछे बैठी सा और पहली दफा मैं सीखा सी कि क्लच क्या होना था, ब्रेक क्या होनी है, एक्सीलेटर क्या होना मैं। और भी कोई इधर लर्नर फिरना पिया माड़े आ रही है। अच्छा जी हूँ मैं स्टॉप करने नहीं प्रैक्टिस करनी चाहनी हूँ। अच्छा मेरे नाल मसला ये है कि हूँ मैं जरा ना हूँ जरा मेरा लेफ्ट पैर है ना उसकी मैं इं दबानी है। मैं सोच रही हूँ मैं क्लच दबाया तो मैं खड़ाई हाय ला मैं कैडी सादी हूँ कसम से। वो सादी हूँ मैं, आज पता लगा मैं की है। तो मैं इसकी एम प्रेस करनी था थला कुछ आया कौन नहीं, मैं उसी प्रेस करनी है। मैं प्रेस कितनी क्लच था स्टॉप की है। ठीक है मैं स्टॉप करने प्रैक्टिस की है तो मैं मिस्टेक की है। ठीक है और मैं सिग्नल दे के तो फिर स्टार्ट करनी है। बिस्मिल्लाह नी बरकत। ओके
चलो जी जेड़ी अल्लाह करसी तकरीबन हाफ मिगी समझ आई गई है हूँ भी थोड़ी जी याद नहीं पिया कि मैं गैर नहीं बना मैं सोचनी आया ना मैं कुछ अगे रह छिकनी रहा मेन रोड पर बाई छुड़ा रिवर्स गे या सडनली स्टॉप करी छुड़ा गड्डी स्टॉल है जाके रोड ने मिडल फिर प्रॉब्लम बना पिछू अच्छी का मारा कोई ठा करके। अच्छा जी फिर मैं प्रैक्टिस कर लिया स्टॉप करने नहीं अच्छा जनाब अली फिर मैं इस तरह प्रटेंड किया कि मैं क्लच मैं क्लच की दबानी है तो फिर मैं स्टॉप करनी है ब्रेक करनी है ये कोई माजरा सही नहीं होना पे हमारे नाल अगे अपना अच्छा जी मैं थे 3 चक्कर लाए तो हूँ मेन रोडा पर जुले और मेन रोड पर जाइए ना तो चक्कर लाई के फिर घर जुले इसलिए जे क्वाइट ही है संडे है हाँ बुढ़ी स्कूटर दबाया जानी है वाह जी वाह इतनी बुढ़िया भी जड़ियां ना वो बड़िया एक्टिव हैं साड़ियां बुढ़िया नहीं वह लेफ करी क्या था लमिया पाई जाओ स्टिल मैं प्रटेंड करनी है भाई मैं क्लच दबानी है तकरीबन ना साल में की गड्डी चलाई हूँ तो साल बाद बंदा भुल ही जाना अच्छा जी हूँ अस जुलिया घर आले पास है तो प्रैक्टिस होगी हमारी थोड़ी जी अस लाए टोटल 15 मिनट लैसन मिला आज फ्री बिच क्या है लीशा थोड़ा पेट्रोल पे कर ला मैं ठीक है ना खाला तो इंश्योरेंस जो माड़ा ना है वो कड्ढे ना पहले थोड़ी तक्या फिर कुछ जानी है इंश्योरेंस थोड़ी इंश्योरेंस फिर जासी समाना नाल फर्स्ट मैं ड्राइवर हाँ इसने इंश्योरेंस अगर नया ड्राइवर हो ना यानी कि यंगस्टर जिस तरह इसकी एज थोड़ी है तो बहुत ज़्यादा इंश्योरेंस निकलनी है तो जे पुराना ड्राइवर बहुत ना लाइक मी जिस तरह मैं बुढ़ा वहाँ बुढ़ा ड्राइवर बुढ़ा ड्राइवर मजाक कर रही हूँ यानी कि हमारे को 13 साल ना नो क्लेम बोनस भी है वह अलहमदुलिल्लाह जिंदगी कदे कोई एक्सीडेंट भी नहीं होया इस वास्ते फिर हमारी इंश्योरेंस बहुत थोड़ी है तो माड़ा ना फर्स्ट ऐड होया तो इसना सैकंड ऐड होया तो फिर जाके साड़ा काम चलिया हुआ है अदरवाइज यंगस्टर बच्चा नहीं बहुत ज़्यादा इंश्योरेंस होनी है तो हूँ आई गई अपनी रोडा पर तो आई जो जी रोठा काम सी है मैं थोड़ा जा मिकी चाक आसी क्योंकि जिंदगी पहले कदे ऑटो गड्डी चलाई नहीं सी इस वास्ते मैं थोड़ा जा प्रैक्टिस करी ना तो चंगी गल है ये थोड़ा जा है कि क्लच लोड नहीं क्या क्लच कितने गया तो क्लच को नहीं और कुछ भी नहीं मसला या दो पैर यूज करनी सा पहले मैं 2-3 फेरे लाइन जरा राउंड अबाउट गई हाँ लग गया पता माशाल्लाह जी लो जी जनाब अस पहुंचे हैं अपना कार मिशन इज कंप्लीटेड बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम न्यूट्रल हैंड ब्रेक एंड सीट बेल्ट ऑफ ऑल रेडी टू गो अच्छा जी इतना तक क्या जरा बड़ा भी लोग समझाने हो सो भाई बड़े बड़े पागल बंदे तक लेकिन ये जनी तक बहरहाल मैं क्या करा मेरे को नहीं सी चलनी ऑटो गड्डी इस तरह बगैर प्रैक्टिस तो हमारा लेसन अच्छा रहा हुआ है मैं पास हो गई हाँ पास है ना पास है जी अलीशा पास किया मिकी तो हूँ मैं कंट्रोल करी सकनी है इसकी कलियो तो चलो जी मिलसा सोना किसी नेक्स्ट वीडियो इस वक्त तक इजाजत चाहनी है अल्लाह हाफिज